चलो आपको इन खतरनाक जानवरों की असलियत बताता हूँ जो आपको कभी पता नहीं होगी। नंबर 1, एक घोंगा यानी स्नेल ही दुनिया का ऐसा आलसी जीव है जो पूरे 3 साल तक बिना खाए पिए सो सकता है। भाई साहब इसने तो कुंभकर्ण को भी टक्कर मार दी। नंबर 2, एक दरियाई घोड़ा यानी हिप्पोपोटामस भले ही दिखने में काला बसुंडा सा हो लेकिन भाई को पसीना गुलाबी रंग का ही आता है। क्या मतलब 6000 का बिकेगा। नंबर 3, सभी के किचन या अलमारी में आसानी से मिल जाने वाले कॉकरोच का सर जब काट दिया जाएगा ना तब भी वो 5 हफ्तों तक जिंदा रह सकता है। क्या है भाई, बदला लिए ही मानेगा क्या, मर जा आप तो। नंबर 4, और एक बकरी ऐसा जानवर है जो अपनी आंखों से जो पूरे 360 डिग्री के एंगल तक आसानी से देख सकती है।